आप सभी को हमारी तरफ से राधे राधे। आज हम लोग बहुत दिनों के बाद ये हमारा वीडियो आया है। एक्चुअली हम लोग को क्या हुआ ना कि थोड़ा हेल्थ इशू प्रॉब्लम चल रही थी, इसलिए हमारा वीडियो नहीं आ पा रहा था। अभी थोड़ा ठीक है, तो इसलिए हम फिर से नई वीडियो के साथ स्वागत करते हैं और अब ऐसे ही वीडियो बीच बीच में डालते रहेंगे, तो आप देखिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और पसंद अपना करिएगा, सपोर्ट बनाए बनाए रखिए। रखिएगा प्लीज़। और जितने हम लोग को सब्सक्राइब किए हैं, आप सबको दिल से धन्यवाद। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना आज का चैलेंज। तो हम लोग क्या करते हैं आज हम लोग चैलेंज में हम लोग रखे हैं पूरा ग्रेवी और स्पाइसी मंचूरियन और पूरा स्पाइसी पास्ता रखे हैं। और ये दोनों हम लोग अपना आधा आधा डिवाइड कर लेंगे और कौन कितने जल्दी में फिनिश करता है। ठीक है, ओके। चलिए तो डिवाइड करते हैं ना, इसको साइड हटाइए, आप हटाइए, हटाई कर दीजिए। एक मिनट एक मिनट एक मिनट। बराबर देखिए हम लोगों ने अपना बराबर बराबर हिस्सा बांट लिया है। और हम आपको चैलेंज खा के दिखाएंगे, कौन सबसे पहले खा के दिखाता है आपको। ओके, ऑनियन ऑनियन थोड़ा ले लेते हैं टेस्ट के लिए, ऑनियन तो ज़रूरत नहीं है। मंचूरियन में ऑनियन अच्छा लगता है। हाँ, तो देखिए दोस्तों, आज हम लोग पास्ता और मसाला का रखते हैं। हम लोग देखिए, हम लोग खाने जा रहे हैं और कौन पहले खा के दिखाता है अब देखिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 स्टार्ट। बहुत बड़े बड़े स्पाइसी मंचूरियन है। बहुत ही स्पाइसी बन गया है।
बहुत फास्ट खा रही हूँ। स्पाइसी बनाएगी फिर भी जितना मिला। चम्मच में तो देखिए दोस्तों, मैं जीत चुका हूँ। हालांकि एक्चुअली क्या है कि ये मंचूरियन जो है बहुत ही स्पाइसी बनाई है। दोस्तों मैं हार गई हूँ और ये जीत गया दोस्तों। मैं बार बार हार जाती हूँ, पता नहीं क्यों। ठीक है, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में बताइएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और अब हम कमेंट लोग में आप लोग बताइए ना प्लीज़, हम लोग नेक्स्ट चैलेंज क्या रखेंगे आप लोगों के लिए। उस चैलेंज में मैं जीतूंगी। उस चैलेंज में मैं कोशिश करूँगी ज़रूर आपसे जीतने के लिए। ओके ठीक है दोस्तों, आज के लिए वीडियो इतना ही हम लोग एक्चुअली झाड़ इतना कि मैं बता नहीं पा रहा हूँ। आप सभी को हमारी तरफ से राधे राधे। राधे राधे।